पढ़ाई में होनहार दिव्यांश भले ही इस दुनिया में ना हो, लेकिन उसके परिजन आज भी यही कह रहे हैं कि बच्चा पढ़ाई में बहुत अच्छा था, 7 साल का था और अपने माँ बाप का इकलौता बच्चा था। इस दुनिया में नहीं है और इसके पीछे भी कारण वही खूनी सिरप है। परिजनों ने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने सिरप लिखा। सिरप के बाद अन्य बच्चों की तरह दिव्यांश की भी तबीयत खराब हुई और 7 साल के दिव्यांश को हॉस्पिटल में एडमिट कराया और इतनी छोटी ही उम्र में वो अब इस दुनिया में नहीं है। मेरे साथ बात करने के लिए उनके परिजन हैं, पिता हैं, मैं उनसे पहले बात करता हूँ। क्या बच्चे को परेशानी क्या हुई थी और आप क्यों डॉक्टर के पास लेके गए? सर उसको 16 अगस्त को बुखार आया था, तो हमने 17 अगस्त को उसको इलाज करवाने के लिए गए थे प्रवीण सोनी परासिया। उन्होंने बच्चे को 4 दिन की गोली दवाई और सायरप लिखी। बच्चे को गोली दवाई लेके हम घर आ गए और तो उसको लगातार हमने 2-3 दिन तक पिलाए, सायरप और गोली खिलाए। बच्चे को कोई आराम नहीं हुआ, बुखार चढ़ रहा था, उतर जा रहा था। तो 20 अगस्त को फिर लेके गए उसी के पास कि बच्चे को आराम नहीं हो रहा है। तो उन्होंने वही कोल्ड ड्रिप, हाँ प्रवीण सोनी के पास, तो उन्होंने वही कोल्ड ड्रिप, सायरप और टैबलेट लिखा। तो वो लेके हम घर आ गए। बच्चे को 21 अगस्त और 22 अगस्त 2 दिन तक वो सायरप और गोली खिलाए। 22 अगस्त की 12 बजे नाइट से बच्चे को उल्टी करने लगा वो। हमने घबराहट में फिर 23 अगस्त को बच्चे को छिंदवाड़ा लेके गए जीएम श्रीवास्तव के पास। उन्होंने बच्चे की गंभीर हालत को देखा, बच्चा ज़्यादा उल्टी कर रहा है, बोले इसको भर्ती करना पड़ेगा। तो उन्होंने वही विवांता हॉस्पिटल में बच्चे को भर्ती कर लिया और रात भर वहीं पे बच्चे का इलाज चला। बॉटल लगी, इंजेक्शन लगी। 24 अगस्त को बच्चे की सुबह से यूरिन आना बंद हो गई। तो डॉक्टर ने आपको क्यों यूरिन नहीं कर रहा या क्या परेशानी हो रही है, डॉक्टर ने आपको बताया था? हाँ बताया ना सर, ब्लड टेस्ट किए बच्चों की और यूरिन टेस्ट करना चाह रहे थे वे। बच्चे की यूरिन बंद हो गई थी तो यूरिन ही नहीं आई। डॉक्टर ने बोला इसकी किडनी में इन्फेक्शन हो सकता, बोले आप जितना जल्दी हो सके इसको नागपुर लेके जाओ बोले। तो उन्होंने नागपुर रेफ़र कर दिए। हमने तुरंत वही गाड़ी की और नागपुर के हॉस्पिटल में 24 अगस्त को लेके गए कलर्स हॉस्पिटल। वहाँ पे फिर बच्चे को भर्ती करे। वहाँ सर डॉक्टरों ने देखा, बच्चे की सोनोग्राफी की, ब्लड टेस्ट किए, किडनी स्पेशल डॉक्टर आए। उन्होंने देखा कि उन्होंने बोले कि बच्चे की दोनों किडनी डैमेज हो चुकी है, कुछ भी काम नहीं कर रही है, तो इसको डायलिसिस करना पड़ेगा बोले। तो डायलिसिस किया? हाँ, बच्चे की रोज डायलिसिस हो रही, 7 डायलिसिस हुई सर 7 दिनों तक बच्चे की। फर्स्ट दिन 1 घंटे की हुई, सेकंड दिन 1.5 घंटे की, थर्ड दिन 2 घंटे की। ऐसे ऐसे करके 3 घंटे तक उसकी डायलिसिस हो रही थी सर। मैं समझ पा रहा हूँ कि जहाँ पे मैं अभी मौजूद हूँ, डुड्डी ये इलाका रखता है, यहाँ से परासिया लगभग 21-22 किलोमीटर दूर है। इतनी दूर डॉक्टर को, यानी इस बीच में कोई डॉक्टर आसपास है? यहाँ का कोई डॉक्टर नहीं है आपके पास? नहीं सर, कोई डॉक्टर नहीं है बच्चों के यहाँ। इतनी 18-20 किलोमीटर की रेंज में एक भी शिशु रोग विशेषज्ञ नहीं है। इसका उस दिन मुख्यमंत्री आए थे, मुख्यमंत्री से मिलने की भी कोशिश करी थी, क्या हुआ था उस दिन? उस दिन का वाकया प्लीज बताइए मुझे। नहीं मिलने दिया। कौन ने नहीं मिलने दिया आपको? एक मैम थी जो तहसीलदार मैडम, उन्होंने उनकी गाड़ी में बैठा कर हमको तहसील में छोड़ दी और बोल दी कि आगे मिलवाएंगे। कुछ नहीं हुआ, फिर मिलने नहीं दिया। आपने बताया कि हमारे साथ भी यही ट्रेजेडी है, यही घटना हुई है और मुख्यमंत्री से आप मुख्यमंत्री से मिलना क्यों चाह रहे थे लेकिन उस दौरान? हाँ सर, वही हमारे बच्चे की सबसे पहले डेथ हुई थी ये किडनी इन्फेक्शन में और बच्चे का नाम लिस्ट में नहीं था। इस कारण हमको पता चला कि सीएम साहब पीड़ितों के परिजनों से मिलने के लिए आ रहे हैं। हमको पता चला न्यूटन में आ रहे थे, हम वहीं गए थे। न्यूटन गए? हाँ न्यूटन गए थे। वहाँ पे हम गए, घर में बैठे भी अंदर कुर्सी में, तो शासन प्रशासन के लोगों ने हमको निकाल कर बाहर कर दिया। बोले कि आपके बच्चे का नाम लिस्ट में नहीं है, आप नहीं मिल सकते। फिर क्या हुआ? फिर उन्होंने उन्हीं की गाड़ी में बैठा रहे और परासिया में तहसील में ले जाकर बैठा दिए हमको। क्या बोल के? कि आपको हम हेल्थ सेंटर जो बना था मुख्यमंत्री साहब का, क्या हम आपको वहाँ मिलाएंगे करके। ऐसा बोल के गाड़ी में बैठा कर ले गए और तहसील में बैठा दिए ले जाके। मुलाकात हुई? नहीं हुई सर, 1 घंटे बैठे रहे, सीएम साहब चले गए, उसके बाद हम उठकर फिर घर आ गए।
उठ के घर आ गए। जी। आज उप मुख्यमंत्री, तमाम घटनाएं जब सामने मीडिया में आई उसके बाद आज उप मुख्यमंत्री आपसे मिलने आए थे, क्या क्या किया गया वो लिस्ट में? चूंकि आर्थिक सहायता सरकार की तरफ से दी जा रही है आप लोगों को, कि सहायता को लेकर कोई बात करी उन्होंने? हाँ, बोले सर कि आपके बच्चे के नाम लिस्ट में आ गया है, 2 दिनों में आपकी सहायता राशि मिल जाएगी। क्या करते हैं आप? हम किसानी करते हैं सर। कितने पैसे खर्च हो गए थे बच्चे के इलाज में? वो 7 लाख के करीबन हुआ था सर। इकलौता बच्चा है। एक लौता बेटा था सर। कर्जा किए, बाम किए, गांव वालों से लिए, चांदी जेवर बेचे, जमीन गिरवे रखे, बच्चा भी गया और सारे पैसे भी गए। क्या चाहते हैं हम आप, क्या होना चाहिए? बस हमारे इंसाफ होना चाहिए सर। हमारा घर का चिराग बुझ गया है। शासन से यही उम्मीद करते हैं कि हमारे आगे भविष्य के लिए कुछ करे हमारे लिए। क्या आप क्या चाह रहे हैं सरकार से? क्योंकि इतनी बड़ी पीड़ा मैं समझ सकता हूँ कि किस तरीके से आप लोग इन चीज़ को सहन कर रहे होंगे। क्या चाह रहे हैं आप सरकार से? कुछ नहीं सर, न्याय चाहिए। हमारा जो चिराग गया वो चिराग वापस आ जाना चाहिए। ऑपरेशन शासन से ही विनती है कि हमारी ऑपरेशन खुलवाए। हमारे पास तो कुछ पैसे भी नहीं है सर कि हम ऑपरेशन खुलवा सकें और हमारा ट्रीटमेंट करवा सकें। हम शासन से यही गुजारिश करते हैं कि हमारा ऑपरेशन खुलवाए और हमारे घर में फिर खुशियाँ आए सर। इस परिवार पे कई तरीके की मार पड़ी है, खासतौर पे क्योंकि इकलौता बच्चा था, वो चले गया, अब इस दुनिया में नहीं है। दूसरी बात, इतने बड़े कष्ट के बाद प्रदेश सरकार के से मिलने की कोशिश करी, प्रदेश सरकार के मुखिया से मिलने की कोशिश करी, लेकिन मुख्यमंत्री तक ये बात पहुंच नहीं पाई क्योंकि निचले अधिकारियों ने इनको वहां तक जाने नहीं दिया। एक लौता लड़का था, चूँकि अब नसबंदी हो चुकी है, ऐसे में दूसरा बच्चा पैदा होने की गुंजाइश भी कम है। अब गुहार लग रही है कि सरकार मदद करें क्योंकि घर का चिराग तो बुझ चुका है। ऐसे में बाप, जो पिता है, वो किस तरीके से अपनी पत्नी को ठंडस पहुंचा रहा है वो तस्वीरों में देख सकते हैं। घर में सन्नाटा भी है और एक मातम भी बना है कि 7 साल का हंसता खेलता और एक होनहार बच्चा जो भविष्य गढ़ रहा था, माता पिता के सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़ रहा था, लेकिन इसी बीच में खूनी सरप ने उसकी ज़िंदगी ख़त्म कर दी और वो अब इस दुनिया में नहीं है। बहरहाल अब माता पिता यही चाहते हैं कि सरकार उन्हें इंसाफ दिलाए और जो उसके पीछे दोषी है उनको पूरी तरीके से सजा मिले। सहयोगी अभय के साथ अतुल शर्मा, न्यूज़ नेशन, छिंदवाड़ा। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।